फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन अगर स्पिन के टाइम बहुत ज़्यादा साउंड करती है तो आपको क्या एहतियात रखना है, क्या चीज़ चेक करना है, उसके कितने रीज़न होते हैं, वो सारी चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करता हूँ। सबसे पहले आपको बेट देखना है, सामने वाला जो बेट होता है अगर ये क्रैक हो जाता है, मतलब जो बेट होता है वो क्रैक हो जाता है, तब मशीन बहुत ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल होती है, बहुत ज़्यादा साउंड करती है। तो एक तो रीज़न ये रहता है कि आपका सामने का बेट चाहे राइट या फिर लेफ्ट जो भी वेट है, अगर वो क्रैक हो जाता है, जैसे काफ़ी टाइम के बाद वो वहाँ से गलने लगता है या फिर फटने लगता है अंदर से, तब मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करती है, बहुत ज़्यादा मतलब स्पिन के टाइम बहुत ज़्यादा साउंड करती है, कभी कभी वॉश के टाइम भी बहुत साउंड करती है। तो स्पिन के टाइम जब जितनी कम टाइमिंग रहती है उतना ज़्यादा साउंड करती है। तो इस चीज़ को आपको पहले नोट करना है कि आपका जो बेट है वो आप देख लें, जो बेट आप सामने फ्रंट की साइड लगा होता है जो आप देख रहे हैं ये, तो ये दोनों बेट है, अगर ये आपके क्रैक हो जाते हैं तब साउंड मशीन बहुत करती है। तो ये जो बेट है, अगर बेट ख़राब हो जाता है तो इसी तरीके से आप जहाँ स्पेयर पार्ट की शॉप जाएंगे वहाँ पे मिल जाएगा। ये जो बेट अगर कोई भी ख़राब हो जाता है इजी तरीके से मिल जाता है। अगर आपके दोनों ख़राब हो जाए, जैसे कि आपका बेट जो है मशीन की बैलेंसिंग के लिए ये होता है, अगर ये दोनों ख़राब हो जाते हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों रखे हैं, अगर ये दोनों ख़राब हो जाते हैं तो आप ये भी ईजिली ले सकते हैं। तो इनको आपको देख लेना है, अगर ये क्रैक हो जाते हैं इनको चेंज कर दें, उसके बाद साउंड की जो दिक्कत है मतलब प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि साउंड इस वजह से बहुत होता है। या फिर जो आपकी मशीन है, मशीन आपका फर्स्ट लेवल में नहीं हुआ तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करेगी, उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। फिलहाल आप देखें फर्श जो होना चाहिए वो लेवल में, मतलब मशीन जहाँ रखी है वो लेवल में होना चाहिए, ऐसा कहीं कि लेवल में नहीं हो। एक चीज़ और ध्यान रखें, यहाँ पर क्या होता है, नट होते हैं चारों साइड, ये देख रहे हैं आप, ये चारों साइड नट होते हैं, दो पीछे दो आगे होते हैं। अगर ये ऊपर नीचे होंगे तब भी आपकी मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करेगी, फर्स्ट लेवल में नहीं हुआ फिर भी बहुत ज़्यादा साउंड करेगी। तो ये जो नट है अगर गल जाते हैं काफ़ी टाइम के बाद तो आप इनको रिप्लेस कर सकते हैं, या फिर चारों नट आप बारी बारी से इनको ओपन भी कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपका बेट ऊपर का रहता है, ये क्रैक हो जाता है दो हिस्सों में, मतलब अगर ये कट जाता है, टूट जाता है, तब भी मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करती है, क्योंकि ये भी बैलेंसिंग के लिए ही मशीन यूज करती है, क्योंकि जब ये अप एंड डाउन करती है तो बहुत ज़्यादा मतलब वहाँ पे साउंड होता है। अगर ये टूट जाता है तब तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। उसके बाद स्प्रिंग की बात करते हैं, यहाँ पर जो होते हैं इसके स्प्रिंग होते हैं, अगर ये जो है टूट जाते हैं, गल जाते हैं, तब भी ड्रम एक साइड अगर झुक जाता है तो बहुत ज़्यादा साउंड करती है मशीन। तो आप इनको भी बारी बारी से चेक कर लें। जो भी रीज़न मैं बता रहा हूँ यही रीज़न होते हैं, ये गल जाते हैं, ये दो लगे होते हैं, एक इस साइड और एक जो है दूसरी साइड लगा होता है, वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप देख लें ये वाला लगा है, ठीक है। अगर ये गल जाते हैं तो आप इनको रिप्लेस कर सकते हैं, ये भी इजीली तरीके से स्पेयर पार्ट की शॉप पे मिल जाते हैं, आप ले सकते हैं, वरना आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं नीचे के जो सॉकर होते हैं, जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पर सॉकर का काम करते हैं ये ड्रम की बैलेंसिंग में। ये जो है अगर गल जाते हैं, इसके अंदर सील होती है वो कट जाती है, तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करती है मशीन, तो आप इनको रिप्लेस कर सकते हैं। किसी मशीन में दो होते हैं, किसी में तीन, किसी में चार, किसी में एक लगा होता है, ये जो होते हैं आप इनको देख लें। उसके बाद एक चीज़ और होती है, इससे पहले मैंने वीडियो अपलोड करी है कि ड्रम का अगर स्पाइडर टूट जाता है तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करती है, ड्रम बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो उसमें क्या है, प्रॉपर तरीके से आपकी मशीन भी मूव नहीं कर पाती है। तो उसके लिए आपको सिंपली जो मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है वो आप जाके देख सकते हैं, उसमें कंप्लीट मैंने इन्फॉर्मेशन दी है कि आप इसको कैसे फिटिंग कर सकते हैं, कैसे इसको ओपन कर सकते हैं, कैसे इसको जो है ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन उसमें दे दी है। तो अगर ये टूट जाता है, साउंड बहुत ज़्यादा करता है, उसके लिए आप रिप्लेस न्यू चेंज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है आपको दिखा दिया थोड़ा सा, इसको मैंने फ़िलहाल चेंज कर दिया है, न्यू चेंज कर दिया था, उस मशीन में दिक्कत आ रही थी। तो आप सिंपली वो वीडियो देख लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वो मशीन पूरी ओपन हुई थी, फिर उसको फिट किया था उसके बारे में। तो ये भी एक रीज़न रहता है साउंड का। उसके बाद आपको पुली को चेक करना है, अगर पुली आपकी बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस है, पुली में पिले है, तब भी आपकी मशीन जो है बहुत ज़्यादा साउंड करेगी। तो पुली को सिंपली आपको देख लेना है कि पुली का अगर नट लूज होता है तब भी मशीन साउंड करती है, या फिर बेल्ट में दिक्कत होती है फिर भी आपकी मशीन साउंड करती है, मतलब बेल्ट टाइट है तब भी मशीन जो है साउंड करेगी, या फिर बेल्ट लूज है तो बार बार बेल्ट उधर जाएगी फिर भी साउंड होगा, ठीक है। तो आप बेल्ट को भी चेक कर लें। उसके बाद पुली का जो नट है उसको भी चेक कर लें, अगर लूजिंग है तो उसको फुली टाइट कर दें, जिससे कि वहाँ पर कोई भी मतलब ऐसा है साउंड नहीं होना चाहिए। अगर नट स्लिप है आपका तो आप नट को रिप्लेस करते हैं। पुली का अगर आकार बढ़ जाता है तब भी पिले रहती है तो आप पुली को चेंज कर दें, मतलब जहाँ पे नट हमने ओपन मतलब टाइट किया है उसका आकार बढ़ जाता है तब दिक्कत आती है। तो इसको आपको देख लेना है जहाँ पे हम नट टाइट कर रहे हैं। उसके बाद जो पुली जिसकी ग्रिप है फंसी हुई है उसमें जो स्पाइटर है, अगर इसका आकार बढ़ जाता है तब दिक्कत आती है। तो आप पुली को भी स्टेप बाय स्टेप चेक कर लें। अगर पुली में कोई दिक्कत लग रही है, पुली में अगर कोई हमको परेशानी लगती है तो पुली भी जो है रिप्लेस कर सकते हैं। ये पुली जो है इजीली हम स्पेयर पार्ट की शॉप से ले सकते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। अगर प्ले होती है, इसका आकार बढ़ जाता है
तब दिक्कत आती है। अगर बेरिंग आपके बहुत ज़्यादा जो है मतलब कट जाते हैं तब भी बहुत ज़्यादा साउंड होता है, मतलब जहाँ पे हम बेरिंग यूज़ करते हैं। अभी फ़िलहाल हमारा जो है मैंने मशीन आपको मतलब इसको है मूव करके भी दिखाया है, ठीक है। यहाँ पर ठीक है, एकदम ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अभी फ़िलहाल मैं बात करता हूँ इसके जो बेरिंग होते हैं, एक आगे होता है एक पीछे, उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर एकदम ओके, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट है। बट मैंने जो रीज़न बताया आपको वही चेक करना है स्टेप बाय स्टेप, जिससे कि आपकी साउंड की प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाना चाहिए। यहाँ पर आप देखें इसके जो 2 बेरिंग होते हैं, एक आगे की साइड, अगर ये आप अच्छे से मूव करके देख लें, ये कट जाते हैं तो किरकिर की आवाज़ करते हैं। एक बैक साइड होता है, आप उसको भी चेक कर लें, ये देखें। तो ये आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। यही रीज़न रहते हैं साउंड के। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे न्यू विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।